आपके पास व्हीकल कोई सा भी हो, उस व्हीकल को चाहिए होता है एक प्रॉपर कोल्ड स्टार्ट, प्रॉपर रिलैक्सिंग, की इग्निशन ऑन एंड देन अ प्रॉपर स्टार्ट, वेदर इट इज किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट। स्टार्ट करने के बाद अगर FI टेक्नोलॉजी वाला सिस्टम है तो एटलीस्ट 30 to 40 सेकेंड उसको स्टार्ट करने के बाद रिलैक्स करने का मौका दो, जिस वजह से उसका जो फ्यूल है, जो इंजन ऑयल है, वो अच्छे से सर्कुलेट हो सके पूरे इंजन बे के अंदर। रिजल्ट, इंजन लाइफ लॉन्ग टर्म बनी रहेगी, एफिशिएंट रहेगा व्हीकल और आपको कहीं भी कभी भी धोखा नहीं देगा।